गाइस आज हम पिकअप का टायर बनाने जा रहे हैं। जो पिकअप का टायर है MRF का पिकअप का टायर जो, और अब प्रेस मशीन की मदद से उसको प्रेस करेंगे क्योंकि नया टायर है, थोड़ा टाइट जाएगा। और उसको अपने चेंजर मशीन जो जुगाड़ से बनाए उसके ऊपर खोल के आपको दिखाते हैं। इसका वाल भी घुस चुका है अंदर, देख सकते हैं। ये वाल पूरा घुस चुका है, वाल लेने के पास सड़ा चुका है, पूरा होल बढ़ चुका है सड़ने के बाद। MRF का पिकअप का टायर है। वीडियो बने रहे, वीडियो पसंद आए लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। वीडियो लास्ट तक देखें। तो ये मशीन को यूज करने का पहला जो स्टेप है वो कहाँ से इसको खोल कर रखना पड़ता है, और ये वाला ऊपर बंद रखना पड़ता है। अभी थोड़ा भी झटका लेगा क्योंकि इसमें ऑयल नहीं डाल पाया। तो गाइस देख सकते कितनी आसानी से टायर बैठा हुआ है, एक ही बार में ये टायर बैठ गया। और इसको ऊपर लाना है तो अपने ये वाला एयर से खोलना ही पड़ता है, इसको बंद करना पड़ता है। तो इसको बंद करने के बाद इसको उठाना पड़ता है। उसके बाद ये वाला हवा निकाल दीजिए, फिर इसको बंद करके रखिए, नीचे रखे दीजिए। तो पहले जो बताया वही स्टेप इसमें है। ये भी टायर छूट गया इस साइड भी, तो अब ये हो गया निकल के नीचे बंद करना है। टायर हो गया, छूट गया। तो गाइस बार बार समझा रहे जो बंदे नए होंगे, ये नहीं समझ पा रहे, बार बार वीडियो डालने के लिए मोटिव नाम से इसको बना रहा हूँ। तो ये ऊपर वाला बंद कर लेना, नीचे वाला खोल के ही रखना। उसके बाद नीचे करने के लिए यही है एक प्रोसेस है। उसके बाद एयर निकालना ही पड़ेगा, बिना एयर निकाले ऊपर नीचे करोगे तो ये फट जाएगा। ये नहीं फटेगा, ये पाइप कनेक्शन फट जाएगा उससे। तो यहाँ से फिर बंद करो, ऊपर के एयर निकालने के बाद यहाँ से फिर एयर हेड निकाल कर रख दो। और ये अब आगे दिखाते हैं टायर कैसे बनता है। अब पूरा पाइप का इसमें का हवा निकालना है, तो नीचे वाला ही खोलना, ऊपर वाला दबाओगे नीचे फिर छोड़ देगा। तो गाइस आपको इसको सेट करके दिखाते हैं कि कैसे इसको सेट करते हैं हम लोग। ये दो बाइक वाला एक्सल है, ये दो बाइक वाला एक्सल यहाँ डालते हैं हम लोग। नीचे एक प्लेट लगा हुआ है, देख सकते हो। और इसके बाद अपना ये आ गया एक लोहे का चद्दर है, ऊपर में डाल दिया इसको। ऊपर में डालने के बाद ये आ गया एक पाइप का मैंने बनाया था यहाँ वेल्डिंग मार के, देख सकते हो गाइस। अब इसको इसमें डालेंगे, इसमें डालने उसके बाद टाइट कर लेंगे इसको। ये हो गया टाइट। अब इसकी मदद से अपन खोलेंगे। ये बैंड हो चुका है, बहुत बार हो गया ना खोलते। इसको अब दूसरा बनाएंगे, जब तक अभी काम चल रहा है चलाएंगे, टूटेगा तो नया बनाएंगे। और इस साइड का सिरा देख सकते हो गाइस कैसा बना है। ऊपर में बेरिंग लगा हुआ है, और पट्टे को मैंने थोड़ा यू शेप में मोड़ के ऊपर बेरिंग लगाया है। तो अब ये टायर आपको खोल के दिखाते हैं। तो ये टायर को अभी खोल के दिखाते हैं कितनी आसानी से ये टायर खोलेंगे। तो वीडियो पसंद आएगा लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर देना। तो बस टायर खोलने से पहले शैम्पू पानी मार दे या नॉर्मली पानी मार ले, क्योंकि थोड़ा टाइट रहता है ये टायर इस नाम से, और आसानी से खुल जाए मुझे। देखते हैं गाइस कैसे इसको आसानी से खोलते हैं। इसमें कचरा आ गया, लगता काम देख सकते हो गाइस कितनी आसानी से खुल रहा है।
कवाल तो अंदर ही घुस चुका है, थोड़ा हवा है इसमें। कवाल अंदर घुस गया, थोड़ा हवा है। इस कवाल को पहले बाल निकालना पड़ेगा, क्यों खिंचाएगा नहीं, बाहर लग रहा मेरे को। हवा है इसके अंदर अभी थोड़ा। इस कवाल देखते हैं पहले कहाँ पास घूमा है। कवाल ये रहा, कैप लगा है, कैप को पहले निकालना पड़ेगा। कवाल निकल चुका है। अब ट्यूब को खींचेंगे, थोड़ा हवा निकलेगा, इसमें थोड़ा हवा था, ट्यूब खींचते नहीं बनता। बाहर हो चुका है, बस इसमें हवा डाल के पंचर चेक करते हैं। तो गाइस इसका पंचर यहाँ मिल चुका है, ये बारीक पंचर है। मैं निशान मारते हैं, चौक मारते हैं। एक साइड और मारा था गाइस, पहले किसी ने बनवाया था, इसे बनाया था जो, उसी साइड फिर मारा, मतलब कुछ घुसा हुआ। क्या बारीक पंचर मार रहा है इस नाम से, पहले कुछ घुसा होगा टायर के अंदर भी, इस नाम से बार बार पंचर मार रहा है। तो आप टायर भी चेक करके दिखाएं कहाँ फॉल्ट है, पहले पंचर बना लेते हैं इसका। गाइस मशीन से घिसते तो बहुत देखे होंगे, आज हाथ से इसको घिस के दिखाते हैं कि हाथ से इसे कैसे घिसा जाता है। ये तो फाइल सभी के पास होगा, जितने भाई दुकान वाले हैं। आज मशीन में यूज करके, हाथ से यूज करके आपको दिखाते हैं, बाकी मशीन तो रोज ही यूज करते हैं। काम ज़्यादा रहता तभी मशीन यूज करते, नहीं तो हाथ ही से घिस डालते हैं। तो गाइस इतनी अच्छी तरीके से घिस चुका है, अब इसको चिपकाते हैं। नीचे में ये बैठने वाला रखते हैं, क्योंकि रोलर भी दबाना पड़ेगा ना इसमें।
तो सुरक्षा लगाने के बाद थोड़ा सूखने दें। सूखने के बाद अपना ये जितना अच्छा सूखेगा उतना बढ़िया सीखेगा। उसके बाद रोलर की मदद से इसको अच्छे तरीके से दबा लें। और रोलर मारने का भी तरीका बढ़िया होना चाहिए। एक राउंड ऐसा मारना चाहिए रोलर, एक राउंड ऐसा मारो, एक राउंड ऐसा मारो। उसमें क्या थोड़ा बहुत एयर बचेगा भी नहीं, सब निकल जाएगा। ऐसा एक बार तिरछा ले जाओ, एक बार सीधा ले जाओ। अब आप लोग तो समझदार हो। अब ये टायर को अपने चेक करते हैं कि इसका कहाँ कहीं मारा। टायर को ट्यूब को रख के देखने समझ में आ जाएगा। तो बस ये टायर पूरा बाहर करके चेक करेंगे। तो दूसरी साइड निकालने में थोड़ा मेहनत ज़्यादा लग जाता है। दोनों ऊपर जाएंगे, ऊपर में ले जाएंगे। तो भाई टायर हो गया बाहर, इसको चेक करते हैं नीचे से यहाँ दिखता आता है। दोनों जल्दी कमाएंगे, दोनों को लेके आओ। तो कपड़े की वजह से अच्छी तरीके से चेक करें क्योंकि बारिश पंचर मारा 2 बार हो गया, एक ही साइड में पंचर दे रहा है। टायर वाला भैया छोड़ के गया बना के रखना बोलता, तो आराम से बना रहा हूँ, हड़बड़ी में नहीं बना रहा। हाँ दोनों तो करेंगे उसको ना। एकदम मामूली सरकार घुसता है, टायर के बराबर में है। हाथ से पता नहीं चलेगा, ये कपड़े से पता चल के कपड़ा फंसता है ना तो पता चल जाता है। यहाँ का नहीं घुसा हुआ है। ऐसे तो दिख नहीं रहा है, कपड़े में पता चल रहा है क्योंकि बारीक तार देखते हैं कि तार है कि कुछ दूसरा चीज़ होगा। तो गाइस दिखाने का कोशिश करता हूँ अंदर में कि दिख जाएगा, लेकिन शायद दिखेगा गाइस, कहीं पता ही नहीं चल रहा इसमें। तो टायर को अपना चेक तो कर लिया, टायर का कील निकालेंगे, बारीक ही है, छोटा एकदम। तो टायर निकालने के बाद मैं ट्यूब फिट करता हूँ, पहले देखता हूँ टायर में कील कैसे निकलेगा। टायर की वजह से कहीं पकड़ा गया तो निकल जाएगा, नहीं पकड़ाएगा तो टायर तो सूजा डालना पड़ेगा, उसके बाद ही निकलेगा। पकड़ा गया तो निकल भी जाएगा। पकड़ा नहीं रहा, ऊपर की तरफ ऊपर से कहीं निकला होगा तो नया टायर है, पता भी नहीं चलता इतना जल्दी, क्योंकि बारीकी तार घुसा, इधर भी नहीं दिख पा रहा, इधर से निकलेगा, अंदर की तरफ से ही निकलेगा। दिक्कत है।
निकल के है दो बार तीसरा बार एक बार इधर मंगनी दे के चला के देख सकते हैं कील भूसा था ये, कील बारीक कील भूसा था ये। उस साइड सीधा ही बस निकला था थोड़ा सा, इसलिए हमसे ईट के अंदर घुसा था, जो कट रहा था ना अंदर में, उसके अंदर में घुसा था, पता नहीं चल रहा था। तो मैंने उधर से इधर थोड़ा ठोक दिया था, तो उधर निकला तो उससे बन गया। अभी टायर को हम फिट करते हैं। हाँ ओह एक मिनट यहाँ पर थोड़ा बेंड हो गया तो यहाँ फंस रहा हूँ। हाँ खड़ा कर लेना मैं जाऊँ स्कूल भाई 9 बजे। तो भाई इसका नलकी तो कटा हुआ है, तो एक ट्यूब का टुकड़ा डाल दो उसमें, तो यहाँ खराब नहीं होगा वाल के पास ट्यूब का। छोटा वाल वाल नहीं दिक्कत है। हाँ? डालते रहे यूज नहीं कर सकते ना, बार बार ऐसा हो सकता है। देखिए तो पढ़े बिना देखे कहाँ बनी वही कहा था जल्दी हो। अभी कार थोड़ा पिकअप टायर है ना, तो निकल पीछे बात। कते दिन हो मन भागवत वाले में कहाँ से हैं? ये मैं आज का बता है, आज से कोई साल है। आज अरे स्कूल जाना तू स्कूल जाएगा
वैसे कहीं सब घूमते पुराना जान जा किसी घूमते चला हट देना हट हट दे कहा चल चलो वीडियो बनावा इतना बात है सट ले पड़ी है देख पहले अब ये मेरे से बेंड हो रही है मैं अटक के रही वीडियो बनावा तो तो बाइक के बला है हवा फट डालना है अभी तो नहीं लाया लाए हो लाइट बोल रही स्टॉप कर दो बनावट में बंद करें। स्टॉप कर कौन मेरा वो दोलन पूरा तो गाइस आज हमारे पास पिकअप का टायर है जो MRF का टायर है और अपना देख सकते हो ये पूरा इसका वाल अंदर घुस चुका है। नया टायर है सामने में लगा था ये पूरा कीचड़ में है पूरा। अब MRF का पिकअप का टायर पंचर बनाएंगे इसका आज हम लोग पंचर बनाएंगे। वाल तो घुस चुका है अंदर अब खुलेगा तो समझ में आएगा कि वाल कटा है कि नहीं कटा है। तो वीडियो में बने रहें और इस वीडियो पसंद आएगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना भाई और नए होगे तो सब्सक्राइब। वीडियो में आगे बने रहे और तो गाइस ये थोड़ा ये टूट जाता है इसमें टकराने से खोलने से तो इसको मैंने थोड़ा सीधा किया। अब वीडियो देखते पिकअप का टायर कैसे निकलते पूरा नया ही टायर है। सड़क चुका वाल के पास में।